6 महीने से 12 महीने की आयु के बच्चों को जब ठंड लग जाती है, छाती में कफ जाम हो जाता है, पसलियाँ चलने लगती हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना है, एक पैन में आधा कप पानी लें, उसमें 10 से 12 दाने अजवाइन के डाल दें। जब ये पानी उबल कर आधा रह जाए तो इसे छान कर रख लें। अब ये अजवाइन का काढ़ा थोड़ा थोड़ा करके अपने शिशु को दिन में 2 बार दें, अन्यथा आप उसे दिन में 1 बार सोते समय ये दें, जिससे उसको अधिक लाभ होगा।